चलते थे वो भी हटा दिए आप लोगों ने, क्योंकि आप लोग देखते नहीं, सब्सक्राइब करके छोड़ रखे हैं। सब्सक्राइब देख रहे हैं मेरे व्लॉग, इतना जो सब्सक्राइब होगा तो बिल्कुल नहीं देखते और ऐसे बोल देते हैं जी तेरा व्लॉग है कैसे सीधा, ऐसे बोल देते हैं, झूठ ही बोलते हैं। कमेंट कमेंट कुछ नहीं करते मेरे को कि हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द न्यू ब्लॉग। तो सब कैसे हो? सब ठीक होने चाहिए, बड़ी होने चाहिए। तो देखो कितनी अच्छी धूप निकली हुई है और चेहरा भी चमक रहा था धूप से, भाई अच्छी नहीं हो रही है धूप और अंदर जाने का तो मन ही नहीं कर रहा क्योंकि बाहर इतनी अच्छी धूप है, अंदर का काम करने का मन नहीं कर रहा। पर अंदर का काम आज सारा ही पड़ा है क्योंकि जस्सू की तबीयत डाउन है। सुबह जस्सू को दवाइयाँ देने लग गई तो जस्सू भी वैसे चिड़चिड़ी सी हुई पड़ी है, मेरे को चक लो, मेरे को उठा लो, मेरे पास बैठ जाओ, बस मुझे ये दे दो ये दे दो। तो टाइम ही नहीं मिला, बस थोड़ा लोग लेट हो गया। आज तो मैंने चाय भी बहुत सिर्फ सुबह की पी हुई है चाय, उसके बाद मैंने चाय नहीं पी। तो अब करते हैं अंदर का काम, पर अंदर जाने का मन ही तो नहीं कर रहा क्योंकि बाहर इतनी अच्छी धूप निकली हुई है। तो अंदर कौन जाए भाई इतनी ठंड में, देखो। पर अंदर का काम सारा पड़ा है, जितना भी है जाना तो पड़ेगा, काम भी करना पड़ेगा। और धूप बहुत अच्छी निकली हुई है आज, बहुत अच्छी लगता है। ऐसा लग रहा है जैसे गर्मी आ गई क्योंकि मौसम में बदलाव भी आ गया ना, आगे से दिन भी बड़े हो गए हैं। और ये देखो सब रसोई सब खिलरा पड़ा है। अभी जस्सू को थोड़ा खेल लगाया, उसको भेजा नीचे और अंदर बहुत ठंड है। तो अब मैंने सोचा चलो कोई काम कर लें। तो बस काम करने सोच रही थी क्या करें पर काम सारा बड़ा, सुबह सुबह समझ नहीं आती कौन सा काम करे कौन सा छोड़े, इतना काम हो जाता है सुबह सुबह। और आज कपड़े तो वैसे भी नहीं धोने मेरे को क्योंकि मैंने कल सारे कपड़े धो लिए थे। और बस पहले रसोई साफ़ करेंगे, फिर झाड़ू निकालेंगे, पोछा, फिर नहाएंगे, फिर खाना बनाएंगे, बस यही काम है सारा दिन। और कोई काम तो है नहीं, फिर भी करते क्या, घर पे बेले रहते हैं। और लगता है मेरे को भी कोल्ड हो गया यार, जस्सू को तो होया भी रहा है, पता नहीं मेरी वजह से होया पड़ा है। जस्सू की इतनी ठंड है, पर हवा बहुत ठंडी चलती है इधर, बहुत ज़्यादा ठंडी हवा चलती है क्योंकि ऐसा लग नहीं रहा ना धूप निकली हुई है। पर आज हवा भी नहीं है। पर जस्सू तो यार ठंड से बहुत ज़्यादा दूसरी बार बीमार हो गई। वो एक बार तो मुश्किल से ठीक है, तो अब जैसे जैसे मतलब दिन बदलेंगे ठीक होगा कि जाके। गर्मी ठीक है, मेरे को तो गर्मी पसंद है भाई, ठंड में मेरे से नहीं। ठंड में इतने कपड़े पहन के घूमो, कहीं शादी शुदी में जाओ तो भी बालू बन के जाओ, ऊपर से 4-4 5-5 कपड़े पहन ले। तो गर्मी में बढ़िया अपना कैसे मर्जी रहे। गर्मी तो बहुत होती है ना, पर इतनी अच्छी गर्मी भी बढ़िया होती है यार, गर्मी बढ़िया होती है। मेरे को ठंड बिल्कुल पसंद नहीं है, बरसात बरसूत ठंड ठंड ऐसे। तो चलो जी करते हैं साफ, काम करने वाला सारा पड़ा है और 2-3 दिन से तो मेरी जाड़ में भी बहुत दर्द है। मेरे को तो वही चूसना आ जाए यार। पहले वाली तो मेरे को साथ बना दिया था जाड़ ने, सच में इतनी गोलियां खाती थी और फिर जाड़ सेट हो ही जाके। और वैसे पहले मेरे को जाने से डर लगता था, लेकिन जब जाड़ में दर्द हुआ तो फिर भाग के चली गई। अब मेरे को ऐसा लग रहा है जैसे दर्द फिर दोबारा शुरू हो गया, दोनों जाड़ में दोबारा जाना पड़ेगा डेंटिस्ट के पास है। तो देखते हैं, अभी कम है, थोड़ा ज़्यादा होगा ना फिर जाएंगे, फिर ही भागना पड़ता है तो चलो जी करते हैं काम शुरू। सुबह बहुत काम पड़ा होता है। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और चैनल शेयर करें यार, क्योंकि मेरे व्लॉग नहीं चल रहे, जो चलते थे वो भी हटा दिए आप लोगों ने, क्योंकि आप लोग देखते नहीं, सब्सक्राइब करके छोड़ रखे हैं। सब्सक्राइब देख रहे हैं मेरे व्लॉग, इतना जो सब्सक्राइब होगा तो बिल्कुल नहीं देखते और ऐसे बोल देते हैं जी तेरा व्लॉग है कैसे सीधा, ऐसे बोल देते हैं, झूठ ही बोलते हैं। कमेंट कुछ नहीं करते मेरे को कि पता नहीं कौन देखता कौन नहीं देखता। तो सब्सक्राइब नहीं देख रहे मेरे व्लॉग, अनसब्सक्राइब देखते हैं मेरे व्लॉग। प्लीज़ शेयर करो यार, मुझे भी थोड़ी बहुत सपोर्ट हो जाएगी, मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। मेरे 2 स्टेप रेडी हो चुके और एक फाइनल एक बचा हुआ है, वो भी वॉच टाइम वाला। प्लीज़ कर दो वॉच टाइम पूरा मेरा, शेयर करके चैनल मेरा, क्योंकि कोई देखेंगे फिर जाके मेरा वॉच टाइम पूरा होगा ना। वॉच टाइम करो। और मेरा फेसबुक अकाउंट भी है, मेरा फेसबुक का पेज वो भी है, उस पर भी जाके फॉलो करो। उस पर तो मैंने मतलब 10 दिन हुए हैं मेरे को बनाए हुए वो पेज, वीडियो अच्छी चल रही है, पर उसमें
जो फॉलोवर्स हैं वो कम आ रहे हैं। अभी तो 30 फॉलोवर्स हुए हैं उसमें 4-5 दिन से। चलती रहेगी, चलो कोई बात नहीं, वीडियो चलनी चाहिए। अगर ये फॉलोवर्स भी हो जाएंगे भगवान के दया से, मेहनत करें तो। मेहनत करने वाले की हार नहीं होती। घर पे बैठे क्या करें, वाईफाई लगवा रखे, कुछ तो पैदा उठाएं। घर वाले नहीं सोचते हैं कि भाई ये क्या करते हैं, कुछ नहीं तो क्या कर सकते हैं, है ना। खुद को तो है, कुछ ना कुछ तो करेंगे। चलो आगे आगे जाके तो कुछ करेंगे, जीते रहे तो करेंगे कुछ ना कुछ। तो गाइस ये देखो, क्योंकि जसू को ना खांसी ठीक नहीं हो रही है, इतनी दवाइयाँ दे दी मैंने, इतनी दवाई दी। तो अब मैं देसी इलाज है ना जो करती उसका करूँगी, क्योंकि घर पे काढ़ा दूँगी उसको बना के, ऐसी चीज़ों का जो खांसी नहीं आएगी उसको। तो अब देखते जाओ। मैंने थोड़ा सा पानी डाला है इसमें। पहले मैंने दूध गर्म किया था, इसमें सौंफ है, इलायची, एक लौंग, ये लौंग डाल दी हमने। एक ही लौंग डालेंगे क्योंकि गर्म ज़्यादा होता है ना। तो डाल दिया दूध, थोड़ा सा दूध, दूध के अंदर थोड़ी सी अदरक, ठीक है, थोड़ी सी अदरक, थोड़ी सी मिश्री, और मिश्री के अंदर ये होते हैं वो छुआरे, हम तो इसको छुआरे बोलते हैं, आप पता नहीं क्या बोलते होगे। और अभी ये खसखस सिर्फ इतने डालेंगे, ये गर्म बहुत होती है, इतनी सी इतने डालेंगे। इतने डालेंगे। अब इसको ना इतना कौड़ा बनाएंगे, बढ़िया। ये अरमान देखो, ये पाउडर मिलाता है अपने दूध में, इसमें बादाम और बूंदे हुए चने का पाउडर बना के ये रोज पीता है, दूध में डाल के पीता है ये रोज। ये देखो शाम को। और अब बना रहे हैं पकौड़ा, इसमें छुआरे डालेंगे। छुआरे एक और डाल देते, 4 पीता है। और बाकी मैंने सारी चीज़ें डाल दी है। अब इसको बनाएंगे काढ़ा। अब थोड़ी ये उबल जाएगा ना, इसको थोड़ा बिल्कुल थोड़ा सा रह जाएगा ये, तब पिलाएंगे उसको। जस्ट थोड़ी सी चाय पत्ती वाला डब्बा खोलना, थोड़ी सी चाय पत्ती डाल देंगे, ताकि थोड़ी सी डाल देंगे, इतनी सी तो बहुत है। जाओ बंद कर करो। अब बना के देंगे जस्सू को काढ़ा, इसी से इसको खांसी जाएगी। अब देखते हैं। एक बार ये प्रोटीन अरमान का काढ़ा बना रहे हैं, पर इसको बनते दो, फिर देखते कैसा बनेगा। आज मैंने टाइम से खाना खुना बना लिया, खाना हो गया। अब जस्सू को अंदर ही पिला के अंदर ही बस जाना है, क्योंकि फिर बाहर जाएगी तो फिर पीने का तो कोई मतलब नहीं रहेगा। ये रख देते हैं क्योंकि तेज बहुत होते हैं ना ये। खसखस खसखस खसखस, इंग्लिश भी नहीं पता मेरे को क्या बोलते हैं इसको। तो ये हो गया अपना काढ़ा तैयार। देखो मैंने 1 गिलास दूध का डाला था, इसमें सिर्फ आधा कप रह गया। आधा कप से भी, अब इससे भी कम करना है इसको, इससे भी कम बनाना है इसको। अब पिएगी या ना पिएगी ये तो मेरे को पता नहीं। मैं इतनी मेहनत भी कर रही हूँ, क्योंकि वो दूध पीती भी तो नहीं है ना। छोड़ डालेगी, नहीं आए थे। क्या टाइम हो, वो 9 बजने वाले हैं यार, 9 बजे तक जस्सू का सोने का टाइम हो गया। ये बताया था मेरे को किसी ने, फिर मैंने वही सोचा चलो ये दवाई बना के देख ले। और तो खांसी ठीक नहीं हो रही, बहुत परेशान है, उसको बहुत दवाई ला के दे रखी है हमने, पर उस
बस एक गिलास दूध का ये देखो इतना सा बना दिया मैंने। अब देसी दवाई ये पिएगी, क्या पता ना पिएगी इतना तो बहुत है। ये बनेगा अपना काढ़ा। बिल्कुल थोड़ा सा और ये छुआरे है ना, ये खाएगी तो बढ़िया बात ही है। कहते ये वाले छुआरे खा लेगी तो बढ़िया ही है। इसको वाले छुआरों को खिलाएंगे, ठंडा करके इसको पिलाएं थोड़ा कोसा कोसा। चलो जी गर्म बहुत होते हैं ये छुआरे। तेरी हंसी पर मैं मर ही ना जाऊं, तेरी ही बातों में खोना मैं चाहूं, तेरी ही आंखों में डूबना चाहूं।